Next is Jhansi and the great warrior Lakshmi Bai. So, we all know about Queen Lakshmi Bai of Jhansi. The Queen of Jhansi, Lakshmi Bai, was a great warrior. The Britishers did not accept her adopted son as the heir to the throne. As the heir to the throne means the Dalhousie have started the policy of doctrine of flaps, under which if the king did not have his own son, if he had the adopted son, then that son was not allowed to take the seat or the throne, and ultimately that kingdom was to be given to the Britishers. So this was the reason of Lakshmi Bai for joining of the revolt. She had also prepared an army of women to fight against the British. They fought bravely against the British. According to the British officials, Queen Lakshmi Bai was one of the greatest woman leaders in the revolt of 1857. Why we say that she was the greatest leader? Because she fought so hard with the Britishers that till her last breath she was fighting continuously. Next is a brave army commander, Tatya Tope. Nana Saheb Peshwa had made Tatya Tope the commander of the army at Kanpur. Soon he became his trusted commander. He skillfully fought to free Kanpur, playing the role of a commander for the first time in his life. For the next 2 years, he played a major role in the revolt across the country. No one in his time had fought as many battles as he did. Because he was a brave and he was very very courageous commander in chief, Tatya Tope ने कुशलतापूर्वक लड़ाई की कानपुर को फ्री करने के लिए, और उन्होंने अपने कमांडर की भूमिका अच्छे से निभाई और टू इयर्स तक उन्होंने मेजर रोल प्ले किया रिवॉल्ट में. उस टाइम पे किसी ने इतने बैटल फॉट नहीं की थी जितनी इन्होंने की थी. सोल्जर्स फ्रॉम डिफरेंट पार्ट्स ऑफ इंडिया हैड जॉइंड द रिवॉल्ट. फ्रॉम नॉर्थ इंडिया, बैरल, बनारस, अलाहाबाद, आगरा, आजमगढ़ एंड गोरखपुर हैड जॉइंड. अजमेर, नसीराबाद एंड आबू. फ्रॉम द राजपूताना एंड ग्वालियर, मैंसूर, इंदौर एंड धार. फ्रॉम द सेंट्रल इंडिया पार्टिसिपेटेड इन द रिवॉल्ट. सतारा, कोल्हापुर, सवंतवाड़ी, नरगढ़, धारवाड़ एक्सेट्रा बिकेम एक्टिव इन साउथ. हाउएवर दिस सेंटर्स वर स्कैटर्ड. स्कैटर्ड मीन्स इट वॉज सिचुएटेड इन डिफरेंट पार्ट्स ऑफ इंडिया एंड देयरफॉर इट वॉज वेरी डिफिकल्ट टू कम्युनिकेट. देन कम्स द रिवॉल्ट ऑफ 1857 इन गुजरात. The 7th battalion of the British army broke into revolt in Ahmedabad, Gujarat in June 1857. However, it was soon halted. Halted means to stop. Dahod, Jalod and Godhara of Panch Mahal witnessed the skirmish with the British army. Skirmishes means fight. The soldiers could capture government offices with the help of the native but were soon defeated. सोल्जर्स है वो गवर्नमेंट ऑफिसेज में कैप्चर हो गए थे उनके नेटिव्स की मदद से, लेकिन बाद में उन्होंने उनको डिफीट कर दिया था. द नायका दास ऑफ पंचमहल कंटिन्यूड द रेबेलियन ऑलमोस्ट फॉर अ ईयर. नायका दास है पंचमहल की, उन्होंने रेबेलियन कंटिन्यू किया था पूरे एक साल. नाउ सी पेज नंबर 58. गरबट दास पटेल, द हेडमैन ऑफ आनंद इन खेड़ा डिस्ट्रिक्ट, कलेक्टेड ऑलमोस्ट 2000 वॉलंटियर्स of the Koli and Nayakada communities. So the community of Koli Samaj and Nayakada community में से गर्बट दास पटेल ने 2000 volunteers को revolt join करवाया था. He was supported by Jeevan Bhai Thakur of Khanpur, Malaji Joshi and Krishna Das Dave. However, the supporters of गर्बट दास were captured by the Britishers, tied to the cannon and were blown off with the cannon ball fire. Britishers की cruelty हमें यहाँ पे देखने को मिलती है कि गर्बट दास के साथ जो volunteers थे उनको Britishers ने पकड़ लिया और cannon यानी कि तोप होती है उसके साथ बांध के उनको उड़ा दिया. Blown off with the cannon ball fire.
If we touch a small matchstick, then you know how much pain we feel. And they tied with the cannonball and blown off them, then the body will obviously blast. सोचो कितना पेन हुआ होगा उन लोगों को. गर्बर दास वॉज एक्साइल्ड टू अंडमान्स वेयर ही डाइड. गर्बर दास को इंडिया से निकाल के अंडमान भेजा गया, वहां पे उनकी डेथ हो गई. द पीपल ऑफ चांदप विलेज इज इन साबरकांठा विच इज 16 माइल्स अवे फ्रॉम द इदार एक्सेप्टेड द लीडरशिप ऑफ नाथाजी एंड यामाजी एंड ज्वाइन द रिवॉल्ट. अब जो गर्बर दास है, नायका दास है, मालाजी जोशी है, कृष्ण दास दवे और ये नाथाजी और ये यामाजी, ये सब ने रिवॉल्ट ज्वाइन किया था. द ब्रिटिश हैड कंपेयर्ड एट नांदा विलेज बिटवीन ओखा एंड बाराडी. तो ब्रिटिशर्स ने अपना कैंप नंदना विलेज में लगाया. द ब्रिटिशर्स कमांड ऑफ नेवी बिकेम इम्पेशेंट एंड ही रीच्ड द फोर्ट ऑफ बेट द्वारका वाया द बे ऑफ बेट. अब ब्रिटिशर्स कमांडर दोनावन उसने अटैक किया था एट द फोर्ट ऑफ बेट द्वारका. यहाँ पे गुजरात की ब्रेवरी हमें देखने को मिलेगी, स्पेशली वुमन की. जो गुजरात के लोग हैं, जो वुमन्स हैं, वो कितनी ब्रेव हैं ये टाइम पे, वो हमको इसमें देखने को मिलेगा. दोनावन ने ऑर्डर किया था कि अटैक करना है द फोर्ट को. अब वो ये तो दोनावन ने फोर्ट पे अटैक करने का ऑर्डर दे दिया. तो द वागर्स इनसाइड द फोर्ट हैड नो सच आर्टिलरी टू काउंटर अटैक. अब ये फोर्ट के अंदर जो वागर कम्युनिटी के लोग थे, उनके पास ऐसा कोई भी वेपन्स नहीं थे कि वे काउंटर अटैक कर सके. एट दिस टाइम द वागर वुमन केम अप विथ अ ब्रेवरी वेरी ब्रेव एंड इनोवेटिव आइडिया. अब इसके अटैक से बचने के लिए जो वागर वुमन थी, उन्होंने इतना इनोवेटिव आइडिया वो टाइम पे यूज किया और इतना ब्रेवली उन्होंने फाइट किया कि ये हिस्ट्री में नोटिस हो गया. दे सोक द मैट्रेस विद वाटर इन विच दे कुड कैच द कैनन बॉल्स एंड कूल देम इमीडिएटली. अब ये जो डोनावन है उसकी बोट में से कैनन बॉल फायर कर रहा था. तो जब ये फायर बॉल्स कर रहा था, तब वागर वुमन्स क्या कर रही थी, वो गद्दे, जो गद्दे होते हैं ना, मैट्रेस है, उनको पानी में भिगो के फिर उसमें उससे कैनन बॉल्स को कैच कर देती थी. जो फ्लोर को टच नहीं करने देती थी वो कैनन बॉल्स को, जिसकी वजह से ब्लास्ट होता है ना, फ्लोर को टच करने से वो नहीं करने देती. और गीला गद्दा होता था, ये कैनन बॉल्स अपने आप बुझ जाते थे गीले गद्दे में. तो कितना इनोवेटिव आइडिया है ये. एंड कैनन बॉल्स पकड़ने के लिए वो डायरेक्शन में भागती थी, भागना पड़ता था उनको. वो अपनी जान की परवाह किए बिना कितनी ब्रेवरी वाली बात की थी उन्होंने. दे सोक द मैट्रेस विथ वाटर इन विच दे कुड कैच द कैनन बॉल्स एंड पुल देम इमीडिएटली. दिस वुड एनेबल द वागर मैन टू फाइट द बैटल विदाउट बीइंग हिट बाय द कैनन बॉल्स. तो इसकी वजह से जो वागर मैन थे उनकी प्रोटेक्शन होती थी और वो फाइट कर सकते थे. नो वेयर इन द हिस्ट्री ऑफ द वर्ल्ड सच एक्ट ऑफ वैलर हैज बीन एग्जिबिटेड. तो पूरी दुनिया की हिस्ट्री चेक कर लीजिए कि कहीं पे भी कुछ भी, जैसे रशियन रिवॉल्यूशन, फ्रेंच रिवॉल्यूशन, उसके पहले को जो भी बैटल हुए थे, ये वो चेक कर लीजिए. इस तरह की ब्रेवरी और इनोवेटिव आइडिया हिस्ट्री में कहीं पे भी लिखा हुआ नहीं मिलेगा आपको. वागर वुमन वेरी ब्रेवली डिसआर्म द कैनन बॉल्स विदाउट वरिंग अबाउट देयर ओन लाइव्स. क्योंकि अगर कैनन बॉल्स हाथ में से छूटता तो इतना बड़ा ब्लास्ट होता कि आजू बाजू के 10 लोगों मर जाते. एंड ये वागर वुमन जो थी वो अपनी जान की परवाह किए बिना ही इसे फायरबॉल को सोक किए हुए गीले गद्दे से उसको पकड़ने के लिए यहाँ वहाँ भाग रही थी और उसको कैच करके उसको फायरलेस कर देती थी.
Their act of bravery was equivalent to that of रानी लक्ष्मीबाई. तो जैसे झांसी की रानी लक्ष्मीबाई ने ब्रिटिश आर्मी से फाइट की थी, वैसे ही ये जो गुजरात की वागीर वुमेन थी, उन्होंने वो एग्जाम्पल सेट किया था. तो झांसी में तो एक ही रानी लक्ष्मीबाई थी. दिस वुमेन वर द लक्ष्मीबाईस ऑफ गुजरात. पर गुजरात में ऐसी हजारों लक्ष्मीबाई थी. सिटीज ऑफ नॉर्थ गुजरात लाइक पाटन, खेरालू, भिलोड़ा, मुडेटी एक्सेट्रा ब्रोक इन टू द रिवॉल्व विद द हेल्प ऑफ द नेटिव्स. अपार्ट फ्रॉम दिस, इन डिसम्बर 1858 तात्या तोपे स्टेड विथ हिज आर्मी इन पंचमहल डिस्ट्रिक्ट ऑफ गुजरात. जैसे ही नाना साहेब पेशवा ने तात्या तोपे को कमांडर बनाया था और उन्होंने कानपुर में फाइट करके झांसी में रानी लक्ष्मीबाई की हेल्प की थी और वहां से वो भागे थे, तो वो गुजरात आए और पंचमहल डिस्ट्रिक्ट में रुके थे. ही हैड टू एस्केप टू द फॉरेस्ट ऑफ वनसवाड़ा व्हेन बीइंग चेस्ड बाय द ब्रिटिश आर्मी. और वनसवाड़ा विलेज जो गुजरात में है, वहां पे उनको ब्रिटिश आर्मी ने पकड़ लिया. Our next topic is end of the revolt. During the revolt, weapons and soldiers were supplied to the Britishers from England, Iran, etc. Revolt के duration, Britishers को Iran and England से weapons और soldiers मिल जाते थे. The revolt had started on 10th May 1857, but by the end of June 1857, the Britishers were able to regain control on Banaras and Allahabad. May में revolt start हुआ था. जून में तो उन्होंने बनारस और अलाहाबाद कैप्चर कर लिया. कानपुर वॉज रिकैप्चर्ड बाय द एंड ऑफ जुलाई एंड दिल्ली इन सितंबर 1857. कानपुर उनके पास जुलाई में आ गया एंड दिल्ली सितंबर में आ गया. बहादुर शाह जफर एंड हिज क्वीन बेगम जीनत महल वर इम्प्राइजेंड एंड एग्जाइल टू रंगून द कैपिटल ऑफ बर्मा वेर दे डाइड आफ्टर फ्यू ईयर्स. सो बहादुर शाह जफर एंड हिज क्वीन जीनत महल, ये जेल में बंद कर दिया गया था इनको और उनको रंगून में भेज दिया गया था. बर्मा में है जो कैपिटल ऑफ बर्मा, वेर दे डाइड आफ्टर फ्यू इयर्स, और वहां पे उनकी डेथ हो गई. देयर थ्री सन्स वर मर्डर्ड, और उनके तीनों बेटों को मार दिया गया. लखनऊ वॉज रिकैप्चर्ड इन मार्च 1858. लखनऊ भी 1858 में उनके पास चला गया. झांसी फेल बिकॉज ऑफ द ट्रेचरी ऑफ वन ऑफ द कोर्टियर्स ऑफ झांसी. रानी लक्ष्मीबाई के कोई नजदीक के पर्सन ने उनके बारे में इंफॉर्मेशन दे दी और इसी तरह से विश्वासघात की वजह से झांसी भी उनके हाथ में चला गया. As a result, Lakshmibai escaped towards Kalpi where she died while fighting a battle with the British troops. और इस तरह से रानी लक्ष्मीबाई की डेथ हो गई. नाना साहेब पेशवा escaped to Nepal after the final defeat. It is believed that he lived in the Sihor village of Bhavnagar district of Gujarat where he is believed to have died in 1902. नाना साहेब पेशवा जब नेपाल चले गए, बट कुछ लोगों का मानना है कि वो गुजरात के सीहोर विलेज में भावनगर डिस्ट्रिक्ट में छुप के बैठे थे एंड 1902 में उनकी डेथ हो गई. इट इज सेड दैट तात्या तोपे वॉज कैप्चर्ड ड्यू टू द बिट्रेयल ऑफ वन ऑफ हिज एलाइज. तात्या तोपे के ही एक साथी ने उनके साथ विश्वासघात किया और वो भी पकड़े गए. अकॉर्डिंग टू द ऑफिशियल डॉक्यूमेंट्स, तात्या तोपे वॉज हैंग्ड ऑन 18th अप्रैल 1859. ऑफिशियल डॉक्यूमेंट्स के हिसाब से तात्या तोपे को 1859 में फांसी दी गई. हाउएवर, एज पर द अदर सोर्सेज वी कम टू नो दैट तात्या तोपे हैड मैनेज्ड टू एस्केप एंड समवन एल्स वॉज हैंग्ड इन हिज प्लेस. इट इज बिलीव दैट ही हैड स्पेंड द लास्ट ईयर्स ऑफ हिज लाइफ इन नवसारी. सूरत के पास नवसारी डिस्ट्रिक्ट है, वहां पे उन्होंने अपनी लाइफ का लास्ट फेस था, वो वहां पे रहे थे. तो इस तरह से ये रिवॉल्ट का एंड हुआ और ये माना गया था कि तात्या तोपे की जगह पे किसी और को हैंग कर दिया था.
और तात्या टोपे वहां से एस्केप हो गए थे। तो इसी तरह से ये रिवॉल्ट का एंड हुआ।